तो आज मेरे पापा पनीर लेकर आते हैं और मुझसे कहते हैं कि बेटा पनीर की सब्जी बना दो। तो मैंने बोला ठीक है पापा, मैं पनीर की सब्जी बना दे रही हूँ। फ्रीज में देखा तो बहुत सारी पालक पड़ी थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं पालक पनीर बना दूं। पर मजे की बात तो ये है कि आज से पहले मैंने कभी पनीर की सब्जी बनाई नहीं, तो बस मैंने यूट्यूब से रेसिपी देखकर बनाना स्टार्ट कर दिया। मुझे थोड़ा डर लग रहा था कि मेरे घर में सभी को पसंद आएगा भी कि नहीं। घर में सभी को पसंद आया और खास करके तो मेरे पापा को बहुत ही टेस्टी लगा। तो ऐसे और वीडियोस के लिए मैं सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय। और अगली वीडियो में किस रेसिपी बुलाऊं कमेंट करके जरूर बताना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। वाह बहुत टेस्टी है।